तो ये होता है हमारा मारुति 800 का फ्यूल फिल्टर। इसे चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है। इसे हमें साल में मतलब साल 2 साल में से एक बार हमें चेंज जो है कर देना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स। और इसकी वजह से आपकी गाड़ी स्टार्टिंग में दिक्कत करती है, हार्ड स्टार्टिंग होती है, इसमें काफ़ी कचरा इकट्ठा हो जाता है और इसको कुछ लोग जो है ऐसे लगा देते हैं। तो इस ये ऐसे नहीं लगता, इसे जो है प्रॉपर इस तरीके से ही लगाना चाहिए जहाँ पे इसकी पोजीशन होती है रियर, जो हमारा रियर लेफ़्ट साइड का टायर होता है आई थिंक, वहाँ पे इसकी जो है जगह होती है, तो इसे जो है वहीं पे प्रॉपर तरीके से लगाना चाहिए। तो ये है हमारा मारुति 800 का फ्यूल फिल्टर। ये आपको 70-80 रुपये का मिल जाता है, मतलब 70 से लेके 100 रुपये तक जो है आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाता है मार्केट में। तो इसे बहुत से लोग इसे जो है चेंज नहीं करते हैं मतलब 5-5 10-10 साल तक जो है इसी को ही चला के रखते हैं। तो इससे जो है आपके, अगर आपकी गाड़ी कार्बोरेटर है तो काफ़ी दिक्कत आएगी, आपकी स्टार्टिंग में दिक्कत आएगी, स्लो में दिक्कत आएगी, आपके फ्यूल पंप जो है उसके ख़राब होने के चांसेस काफ़ी रहते हैं। और तो इससे जो है चेंज कराना बहुत ज़रूरी है।